हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल डीवीजी देसी भाई जॉब नॉलेज टीम में। आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे, तंदुरुस्त होंगे, हेल्दी होंगे और आने वाले एग्ज़ाम की अच्छी तरीके से तैयारी कर रहे होंगे। दोस्तों, आप सभी के लिए काफ़ी अच्छी खुशखबरी आ गई है। यूपी एसएससी एग्ज़ाम 2021 की तरफ से एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं जूनियर असिस्टेंट के। दोस्तों, यदि आप जानना चाहते हैं और भी ज़्यादा जानकारी तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखते रहें। इसमें हम आपको पूरी डिटेल के साथ बताने वाले हैं विद प्रूफ। दोस्तों, यदि आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल और बेल आइकन घंटी साथ में ही प्रेस कर लें, जिससे आने वाले सभी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन, सरकारी नौकरी अपडेट, साथ ही ब्रेकिंग न्यूज़ आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले मिल सके। चलिए दोस्तों, देखते हैं आज के यूपीएससी एग्ज़ाम एडमिट कार्ड। दोस्तों, यूपी एसएससी की तरफ से एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। 23 जून 2021 को आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं। वहीं इसमें जारी हुआ है जूनियर असिस्टेंट पदों के लिए 1186 पदों को भरने के लिए यूपी एसएससी जूनियर असिस्टेंट पदों के लिए वैकेंसियाँ निकाली गई थी। 26 जून 2019 से लेकर 20 जुलाई 2019 तक आधिकारिक वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन इसमें मांगे गए थे। दोस्तों, अपडेट जारी हो चुकी है जनता ऑनलाइन साइट पर 14 जून 2021 को रात 8:48 पर। यूपीएससी की तरफ से आगे जारी हुआ है यूपीएससी जूनियर असिस्टेंट एग्ज़ाम 4 जनवरी 2020 को आयोजित की गई थी और परिणाम अप्रैल 2021 के महीने में घोषित किया गया था। टाइपिंग टेस्ट के लिए 13,000 से अधिक उम्मीदवारों को शॉर्टलिस्ट किया गया है। दोस्तों, अब आपका टाइपिंग टेस्ट है जिसके एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपीएसएससी ने जूनियर असिस्टेंट जेए पदों के लिए टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड अपलोड कर दिया है। उम्मीदवार यूपीएसएससी की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर upsc.government.in से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपीएसएससी द्वारा जारी नोटिस के अनुसार लिखित परीक्षा में क्वालिफाई करने वाले उम्मीदवारों के लिए यूपीएसएससी जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट 23 जून 2021 को आयोजित किया जाएगा। दोस्तों, आपकी डेट आ चुकी है, अपनी तैयारी फुल रखें जिससे आपका काफ़ी अच्छी तरह से एग्ज़ाम हो पाए। दोस्तों, आपको ये जो एडमिट कार्ड है किस तरह डाउनलोड करना होगा वो भी इसमें स्टेप बाय स्टेप बताया गया है। नंबर 1 स्टेप है, सबसे पहले उम्मीदवार यूपीएसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं। उसके बाद वेबसाइट पर दिए गए लिंक पर ओके करें। दोस्तों, ऐसा आपको लिंक मिलेगा, उस पर आपको ओके करना होगा। उसके बाद एक नई विंडो खुलेगी आपके सामने। उम्मीदवार अपना पंजीकरण और जन्म तिथि उसमें सत्यापन करें और साथ ही सत्यापन कोड भी उसमें डालें। उसके बाद आपके सामने आपका एडमिट कार्ड ओपन हो जाएगा और उसे आप भविष्य के लिए डाउनलोड कर सकते हैं। आगे इसमें जारी हुआ दोस्तों, यूपीएसएससी जूनियर असिस्टेंट एग्ज़ाम 4 जनवरी 2020 को आयोजित की गई थी और परिणाम अप्रैल 2021 के महीने में घोषित किया गया था। टाइपिंग टेस्ट के लिए 13,000 से अधिक उम्मीदवारों को शॉर्टलिस्ट कर दिया गया है। इसमें जारी हुआ दोस्तों आगे, उत्तर प्रदेश के विभिन्न विभागों में विज्ञापन संख्या 04 परीक्षा 2019 के तहत जूनियर असिस्टेंट पदों के लिए 1186 पदों को भरने के लिए यूपीएसएससी जूनियर असिस्टेंट रिक्वायरमेंट की जा रही है। 26 जून से 20 जुलाई 2019 तक आधिकारिक वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन इसमें मांगे गए थे। दोस्तों, ये अपडेट थी जो आप सभी के साथ शेयर करनी थी। आशा करते हैं कि आप सभी को ये अपडेट बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें, जिससे वे भी अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकें और उन्हें इस नोटिफिकेशन के बारे में पता चल सके। दोस्तों, यदि आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल और बेल आइकन घंटी साथ में ही प्रेस कर लें, जिससे आने वाले सभी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन, सरकारी नौकरी अपडेट आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं दोस्तों एक और नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए सभी दोस्तों को राम राम, जय हिंद।